अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे दोस्त, आज मैं आपको एक खूबसूरत बकरों की लाट दिखा रहा हूँ जिसमें 8 बकरे हैं लाट में। तो प्योर तोता फेस नकोड़ वाले बकरे हैं, अच्छे खूबसूरत बकरे और माशाल्लाह अच्छी वेल वाले बकरे 2021 की कुर्बानी के लिए जिस भाई को भी चाहिए तो रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं, इन नंबरों पे आप हमें कॉल कर सकते हैं और 2 नंबर जो साथ लगे हुए हैं तस्वीर के साथ उन पे आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। चारों नंबरों पे हमें कॉल कर सकते हैं। माशाल्लाह देखें फेस इस बकरे का, देखें बिल्कुल प्योर तोता फेस। इस तरह के बकरे ब्रीडिंग के लिए भी आप तैयार कर सकते हैं और कुर्बानी के लिए भी, जैसे कि फार्मिंग करते हैं फार्मिंग की भी कर सकते हैं। इनकी अच्छी चीज़ दिखा रहा हूँ, मेरी वीडियो एंड तक देखना मेरे भाई। इंशाल्लाह मेरी वीडियो पसंद आएगी, मेरे रेट भी पसंद आएंगे। इस वीडियो में रेट भी होंगे, मुकम्मल वीडियो देखा करें, रेट का भी आपको पता चल जाएगा। तो मेरे दोस्त, अच्छी लाट खूबसूरत बकरे, रेट बहुत कम, सिर्फ आपको देता है तो बिस्मिल्लाह गोट फार्म ही देता है। कार्गो सर्विस मेरी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। आप जहां चाहें जिस शहर में चाहें मंगवा सकते हैं। कार्गो के लिए 2 4 5 पीस मंगवा सकते हैं आप, और पूरी लाट भी मंगवा सकते हैं। हर तरह के जानवर मेरे पास मौजूद होते हैं। टेडी बकरियां, राजनपुरी बकरियां और बीतल बकरे बकरियां, मुंदरी भेड़ें और मुंदरे छतरे, तमाम जानवर मेरे पास हर नस्ल के मौजूद होते हैं। जिस टाइम आपको चाहिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, आ सकते हैं हमारे गोट फार्म पे। डेरा गादी खान मेरी लोकेशन है। बिस्मिल्लाह गोट फार्म यहाँ पूरे पाकिस्तान में मशहूर फार्म है। आप आएँ, हमारे फार्म का विज़िट भी करें और हमारे जानवर भी देखें। अच्छे और सस्ते जानवर यहाँ से ख़रीदें। और मैं दोस्तों को गुजारिश करूँगा, जो दोस्त मेरे चैनल को पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो उनको यही गुजारिश करूँगा कि मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब करें, साथ बेल के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरे दोस्त, अच्छी चीज़ें आपको हमेशा मैं दिखाता हूँ, और जिस भाई के पास इतना पैसे ना हो कि पूरी लाट ख़रीदे, वो 1 2 3 4 भी ख़रीद सकता है। ये लाट जो है ना, अच्छे वाली और ख़ूबसूरत और क्वालिटी वाली लाट है। माशाल्लाह प्योर तोता फेस में बकरे हैं, झालर नकोड़ वाले अच्छे, और इनकी डिमांड बहुत कम है। इंशाल्लाह मेरा रेट आपको बहुत ही पसंद आएगा। लाट में का जो रेट मैं आपको बताऊंगा वो रेट एक होगा। इंशाल्लाह खूबसूरत और सस्ते जानवर मैं आपको देता रहूँगा हमेशा। तो और अगर किस्में, अगर कोई टेडी बकरियां या मिसाल के तौर पर बड़ी बकरियां भी आपको चाहिए तो फिर भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये जानवर टोटल 8 है, मुंह से टोटल खीरे हैं। 6 मंथ 6.5 मंथ इनकी एज है, 6 से 6.5 मंथ इनकी एज है। और ये गिनती में तो 8 है, मुंह से भी खीरे हैं। एक बकरा इनमें सींग वाला है, उसके छोटे छोटे सींग हैं। 7 बकरे जो है ना वो बग़ैर सींग वाले हैं, उनके सींग नहीं हैं बिल्कुल तोता फेस में प्योर गुलाबी और अच्छी क्वालिटी वाले। इनको छोड़ के भी मैं दिखाऊंगा आपको, देखें चल फिर भी रहे होंगे। इंशाल्लाह ये बकरे आपको बहुत ही पसंद आएंगे। ये देख सकते हैं सामने एक खड़ा है, ये सींग वाला, बाकी सारे बग़ैर सींग वाले हैं। और क्वालिटी देखें बकरों की, आपको बहुत ही पसंद आएगी। अच्छी क्वालिटी, खूबसूरत क्वालिटी वाले वीआईपी बकरे हैं माशाल्लाह। ये देखें तोता फेस, देखें किस तरह बकरे का फेस है। इस तरह के बकरे 2-2 लाख में हम सेल करते हैं कुर्बानी पे। और अगर आपने ख़रीदने हैं तो इंशाल्लाह आपको अच्छा रोज़गार मिलेगा, अच्छे सेल होंगे कुर्बानी पे। रेट के हिसाब से मेरे भाई मैं आपको बता दूं, पूरी लाट, जो पूरी लाट मेरे भाई लेंगे, रेट मेरा एक होगा 22,000 रुपये पुट्ठा होंगे बकरे। इसमें ये 35,000 वाला जा रहा है, लेकिन पूरी लाट का रेट जो होगा ना वो 22,000 रुपये मैं दूंगा, यानी 22,000 में मैं आपको ये लाट पूरी दूंगा। इस हिसाब से 22 के हिसाब से माशाल्लाह अच्छी लाट है और वीआईपी चीज़ें हैं। उम्मीद है कि मेरी ये बकरे आपको पसंद आएंगे। खूबसूरत बकरे फार्मिंग के लिए वीआईपी,
اور اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کرنا، دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا۔ تو ٹھیک ہے میرے دوست، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ تو یہ ابھی میں جو ہے نا آپ کو دوسری